सब्सक्राइब करें हमारे YouTube चैनल माई टीच वर्ल्ड को रेड बटन दबाकर और बेल आइकन को भी जरूर दबाएं नई वीडियोस की नोटिफिकेशन के लिए। हेलो गुड इवनिंग दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर हमारे YouTube चैनल माई टीच वर्ल्ड में। दोस्तों, यहाँ पर हम आपको बताते हैं कंप्यूटर और इंटरनेट से जुड़ी न्यू टेक्नोलॉजीज के बारे में। आज की वीडियो में हम जिसके बारे में डिस्कस करने वाले हैं वो है कैसे हम अपनी आवाज़ को एक रोबोटिक टच दे सकते हैं, यानी कि अपनी आवाज़ को जैसे कि एक रोबोट बोलता है वैसे ही हम अपनी रिकॉर्ड की हुई आवाज़ को बना सकते हैं। और किसी भी गाने को आप चाहे MP3 हो या कोई भी सॉन्ग रिकॉर्ड किया हुआ उसको रोबोटिक टच दे सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, ज़्यादा लंबी बात ना करते हुए मैं आपको लेकर चलता हूँ इस वीडियो की ओर। हो सकता है दोस्तों वीडियो थोड़ी लंबी हो जाए, लेकिन मैं आपको स्टेप बाय स्टेप बताने वाला हूँ, आप ध्यान से समझ लीजिएगा और आप इसको कर देख सकते हैं और बहुत इजीली अपनी वॉइस को रोबोटिक टच दे सकते हैं। वॉइस को रोबोटिक टच देने के लिए फ्रेंड्स, सबसे पहले हम एक सॉफ्टवेयर हमारे पास होना चाहिए जिसका नाम है ऑडासिटी। जो भी ऑडियो से रिलेटेड कोई भी वर्क करते हैं उनके पास इजीली मिल जाएगा, क्योंकि वन ऑफ द बेस्ट सॉफ्टवेयर है। चलिए मैं आपको इसमें बताता हूँ। मैंने ओपन कर लिया है ये रेड बटन जो आपको दिखाई दे रहा है, यहाँ से भी आप रिकॉर्ड कर सकते हैं। अगर आपने पहले से कोई वॉइस रिकॉर्डेड है तो आप ओपन कर लेंगे इसमें। चलिए मैं ओपन कर लेता हूँ। मैंने रिकॉर्ड किया हुआ एक वॉइस, जी हाँ ये रहा। ठीक है दोस्तों, चलिए फ्रेंड्स एक बार इसमें सुनते हैं इसमें रिकॉर्ड क्या हुआ है। हेलो फ्रेंड्स, गुड इवनिंग एंड वेलकम अगेन इन माय टीच वर्ल्ड यूट्यूब चैनल। जी हाँ, इसमें रिकॉर्ड मैंने किया हुआ है अपनी आवाज़ में। तो मैं आपको बताता हूँ इसी आवाज़ को आप ही के सामने मैं इसको रोबोटिक टच देने वाला हूँ। आप स्टेप बाय स्टेप ध्यान से देखिएगा, बहुत ही इजी है। सिर्फ 2 से 3 स्टेप आपको करने हैं आप, और इजीली आप अपनी वॉइस को रोबोटिक टच दे सकते हैं। चलिए सबसे पहले मैं आपको बताता हूँ। आप यहाँ पर इसको पहले जो फाइल है सेलेक्ट ऑल कर लेंगे, यानी कि Ctrl+A दबाकर ये फाइल मैंने सेलेक्ट कर लिया है। इसके बाद आपको सेलेक्ट करने के बाद जो करना है, यहाँ पर देखिए ये जो इफेक्ट मेन्यू बना हुआ है, इस इफेक्ट मेन्यू पर आप क्लिक करेंगे। इफेक्ट मेन्यू में जाने के बाद आपको जो जाना है चेंज पिच पर। चेंज पिच पर आप जैसे ही क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद आपको एक सामने एक बॉक्स खुल करके आ जाएगा। इस बॉक्स के अंदर आपको यहाँ पर एक चीज दिखाई देगी। इसको करने के बाद आपको जो पहला सेक्शन है यहाँ पर आप देख सकते हैं, बहुत ही आपको दिखाई दे रहा होगा -7 यहाँ पर सिलेक्टेड है। लेकिन हमें जो यहाँ पर सिलेक्ट करना है -14 आपको सिलेक्ट करना है। चलिए इसको -14 कर देते हैं। ये देखिए मैंने यहाँ पर इसको -14 कर दिया है। 14 करने के बाद आप इसको यहाँ पर ओके कर देंगे। ओके करने के बाद चलिए हम सुनते हैं अब वॉइस हमारी कैसी हो गई है, क्या चेंजेस इसमें हुए हैं। हेलो फ्रेंड्स, गुड इवनिंग एंड वेलकम अगेन इन माय टीच वर्ल्ड यूट्यूब चैनल। देखिए जैसे ही हमने -14 चेंज पिच किया है तो थोड़ी भारी आवाज हो गई है। अब इसको नेक्स्ट स्टेप आपको जो करना है, आप फिर से इफेक्ट मेन्यू में जाएंगे। इफेक्ट मेन्यू के जाने के बाद यहाँ पर आपको जो दिखाई देगा इको, इको पर आप क्लिक करेंगे। इको पर क्लिक करने के बाद आपके सामने जो बॉक्स खुलेगा, इस बॉक्स के अंदर आपको 2 ऑप्शन दिखाई देंगे। इन दोनों ऑप्शनों में मैंने पहले से डिफॉल्ट सेलेक्ट किया है, लेकिन मैं आपको फिर भी बता देता हूँ। आपको जो फर्स्ट ऑप्शन है डिले टाइम, डिले टाइम में करना है 0.015 एंड सेकंड वाले में जो आपको करना है 0.65। जैसे आप ये करेंगे, इसको करने के बाद आप ओके कर दीजिए। ओके करने के बाद अब सुनते हैं हमारी वॉइस में क्या चेंज हुआ है। हेलो फ्रेंड्स, गुड इवनिंग एंड वेलकम अगेन इन माय टीच वर्ल्ड यूट्यूब चैनल। देखिए थोड़ा इसमें लग रहा है रोबोटिक लुक आ गया है, लेकिन अभी आपके पास 2 स्टेप और बाकी हैं जिनसे आप बिल्कुल परफेक्ट रोबोटिक वॉइस एक बना सकते हैं। इसके बाद आपको तीसरा ऑप्शन जो करना है, आप फिर से इफेक्ट मेन्यू में जाएंगे और इस बार आपको जाना है चेंज टेम्पो। 1 2 3 4 5, ये 6 नंबर पर चेंज टेम्पो है, इस पर आप क्लिक कर देंगे। यहाँ पर आपको दिखाई देगा प्रीसेंट चेंज। इसमें आपको यहाँ पर मैंने डिफॉल्ट चेक किया है, मैं आपको दिखा देता हूँ। ये देखिए -10 मैंने सेलेक्ट किया हुआ है। -10 ही आपको करना है। अगर आपका कम ज्यादा है तो आप इसको -10 पे कर लेंगे। ओके करने के बाद फिर से सुनते हैं चलिए क्या चेंजेस में हुआ है। हेलो फ्रेंड्स, गुड इवनिंग एंड वेलकम अगेन इन माय टीच वर्ल्ड यूट्यूब चैनल। देखिए थोड़ा सा रोबोटिक लुक आ गया है इसमें। अब हम फाइनल स्टेप की ओर चलते हैं। मैं आपको बताता हूँ फाइनल स्टेप आपको जो करना है, आपने जो सेकंड स्टेप किया था फ्रेंड्स, यानी कि आपको इको में जाना है। आप इफेक्ट्स में जाइए, इको में जाइए और आपने इसमें जो 2 ऑप्शन सेलेक्ट किए थे 0.015 एंड 0.65, ये ऑलरेडी डिफॉल्टेड सेलेक्ट दिखाएगा आपके कंप्यूटर में भी। ठीक है, इसको आप सिर्फ ओके कर देना है। इसको आपको ओके करने के बाद ये डिफॉल्ट हो जाएगा। अब आप सुन लेते हैं। चलिए हमारा स्टेप फाइनल हो चुका है। चलिए देखते हैं हमारी वॉइस रोबोटिक बनी या नहीं। लेट्स सी।
Hello friends, good evening and welcome again in my Teach World YouTube channel. देखिए फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं कितना ओरिजिनल लग रहा है कि जैसे एक रोबोट बात करता है, रोबोटिक वॉइस ही साफ क्लियर आ रही है। तो ऐसे ही इन इजी से 4 स्टेप को करके आप किसी भी MP3 को या किसी भी रिकॉर्डेड वॉइस को रोबोटिक टच दे सकते हैं। बहुत ही इजी सा फंडा है, बहुत ही इजी सा तरीका है। अगर किसी को कोई प्रॉब्लम आती है तो आप कमेंट करके हमें बता सकते हैं, हम आपकी हेल्प पूरी तरह करेंगे। किसी को कोई समस्या आती है आप बिल्कुल पूछ सकते हैं। और दोस्तों, विदा लेने से पहले आपसे रिक्वेस्ट करूंगा, आप हमारे चैनल माई टीच वर्ल्ड को सब्सक्राइब कर लीजिए और शेयर कीजिए अपने फ्रेंड्स के साथ और रिलेटिव्स के साथ। जाने से पहले इस वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा। ओके फ्रेंड्स, फिर मिलेंगे एक और नई टेक्निकल वीडियो के साथ। तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।